क्या आप भी खांसी से परेशान हो गए हैं तो ये सिरप आपकी खांसी एक ही दिन में भगा सकता है। कुरेक्स डी सिरप खांसी, नज़ला, जुकाम, फ्लू में बहुत ही इफेक्टिव सिरप है और इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। ये सिरप खांसी को कंट्रोल करता है और जिन लोगों को एलर्जी हो या नाक बंद हो और ऐसे पेशेंट जिनको सांस लेने में दुश्वारी पैदा होती हो तो उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है। बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट की तो इससे हार्ट बीट तेज़ हो सकती है, सर दर्द हो सकता है, चक्कर आ सकते हैं और डेजीनेस हो सकती है। तो इस वजह से कोई भी मेडिसिन इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर की एडवाइस ज़रूर लें। मज़ीद मालूमात के लिए इस चैनल को फॉलो करें।